बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप देख सकते हैं एम्ब्रॉयडरी मशीन्स आ चुकी हैं और ये क्रेन ऑपरेटर इसको बहुत बआसानी तरीके से इसको ऑपरेट कर रहे हैं। बहुत माहिर ऑपरेटर हैं और ये दो मशीनें हैं जो 4th फ्लोर पर रखी जा रही हैं। और आप देखें पहली मशीन ऑपरेटर अपनी निगरानी में बहुत आराम से इसको अपनी मंजिल मकसूद पे पहुंचा रहे हैं। आप लोग दुआ करें कि बहुत ही हिफाजत से ये अपनी जगह पर रख दी जाए।